टॉप 6 अमेजिंग फैक्ट अबाउट बुर्ज खलीफा। फैक्ट नंबर 1, बुर्ज खलीफा टावर को बनाने में कुल $1.5 बिलियन का खर्च हुआ था। फैक्ट नंबर 2, इस टावर को बनाने में 12,000 मजदूरों ने दिन रात काम किया था। फैक्ट नंबर 3, बुर्ज खलीफा में हर दिन 9,46,000 लीटर पानी की खपत होती है। और वहीं बिजली की बात करें तो 3,60,000 बल्ब एक साथ जलाने के बराबर बिजली की खपत होती है। फैक्ट नंबर 4, बुर्ज खलीफा के अंदर एक समय में लगभग 35,000 लोगों के रहने के लिए व्यवस्था होती है। फैक्ट नंबर 5, बुर्ज खलीफा को बनाने के लिए ज्यादातर एल्यूमिनियम और कंक्रीट का उपयोग किया गया है। फैक्ट नंबर 6, बुर्ज खलीफा की सबसे ऊपरी मंजिल का तापमान ग्राउंड लेवल से 6 डिग्री कम होता है।